तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। और आज जो है हम न्यू 2020 Hyundai i20 का जो है साउंड कैसा है, जो बोस का इसमें स्पीकर आता है उसका, वो आज हम सुनेंगे। तो आप वीडियो एंजॉय कीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो वीडियो आप एंजॉय कीजिए। मैं मिलता आपको सीधे इसकी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो।